बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू अजियाज़ किचन। कैसे हैं आप सब लोग? मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी ठीक होंगे और अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे और आप सबकी हर हाजत को कबूल फरमाए, आमीन। आज मैं आपके साथ ऐसा जादुई कावा की ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ, न सिर्फ नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार को दूर करेगा, इसी के साथ ही पेट का दर्द, गैस और मोटापे का 100% खात्मा करेगा। इसमें वो इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करेंगे जो हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आप इस सर्दी में कावा का रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे तो इन सब बीमारियों से बच जाएंगे। तो वीडियो को लाजमी अंत तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। स्टार्ट करते रेमेडी को। सबसे पहले सारे इंग्रेडिएंट्स के मैं आपसे बेनिफिट्स शेयर करूंगी। मिश्री में विटामिन ए पाया जाता है और खांसी के लिए बेहद मुफीद है और डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है। अदरक अदरक मादे की तेज़ियाबियत को ख़त्म करता है। सौंफ इंसान के दिमाग को सुकून मिलता है और बदहज़मी और गैस के लिए बेहद मुफीद है। बड़ी इलायची पेट का दर्द दूर करती है और जिस्म के जहरीले मादों को ख़त्म करती है। दालचीनी हर्ब्स है, एंटी फंगल होती है और हमारे जिस्म में जो सोजिश होती है उसको ख़त्म करती है। मुनक्का खून की कमी को दूर करती है और फाइबर और पोटेशियम मुनक्का में पाया जाता है। अंजीर खून में कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करता है और कब्ज को दूर करता है। लौंग खून के लेवल को कंट्रोल करती है। अजवाइन नज़ला ज़ुकाम को ख़त्म करता है और पेट के दर्द के लिए बेहद मुफीद है। खसखस नज़ला ज़ुकाम खांसी को दूर करती है और पुरसुकून नींद आने में मदद देती है। मुलट्ठी हमारी स्किन के लिए बेहद मुफीद है और गले की खराब को दूर करती है। छोटी इलायची खुशबूदार होती है और हमारे खाने को हजम करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे सबसे पहले एक छोटी सी पतीली लेंगे जिसमें 3 बड़े कप पानी ऐड करेंगे। 12 अदद मुनक्का के लेंगे जिसको इमाम दस्ते में कूट कूट कर ऐड करेंगे। 2 अदद अंजीर लेंगे। अंजीर को हाथों की मदद से तोड़कर डाल देना है। 10 अदद काली मिर्च, 10 अदद लौंग, 1 टीस्पून खसखस, हाफ टी स्पून अजवाइन, अदरक के 5 पतले छोटे पीसेस, मुलट्ठी के 2 छोटे पीसेस जिसको कूटकर ऐड करेंगे। मिश्री के 3 छोटे पीसेस, 2 दालचीनी के छोटे पीस, 2 बड़ी इलायची जिसको हल्का सा दरदरा सा करके ऐड करेंगे। 10 अदद छोटी इलायची जिसको कूटकर डाल देना है। 1.5 टेबल स्पून सौंफ, पिंच चाय की पत्ती। सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल धीमी आंच पे रखना है। 20 मिनट दम वाली आंच पे पकाना है। तो माशाल्लाह से कावा हमारा रेडी है।
अब इस कवा को किसी छन्नी की मदद से छान लेना है। ये कवा बच्चों और बड़ों के लिए भी मुफीद है। ये मैंने 3 कप की रेमेडी बताई है। अगर आप 1 कप बनाना चाहते हैं तो जो मैंने इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया है आप उसको 1 कप के हिसाब से डाल सकते हैं। जैसे 12 अदद मुनक्का इस्तेमाल किया है तो आप 1 कप में 4 अदद मुनक्का ऐड कर सकते हैं। जैसे 2 अदद इंजीर का इस्तेमाल किया है तो 1 अदद इंजीर का 1 कप में इस्तेमाल करें। जैसे काली मिर्च 10 अदद इस्तेमाल की है तो 3 अदद काली मिर्च इस्तेमाल करें। बाकी भी सारे इंग्रेडिएंट्स ऐसे ही 1 कप के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आप सर्दियों में इस कवे की रेमेडी को बनाकर पिएंगे तो मैं गारंटी के साथ कहती हूँ 100% आप सब बीमारियों से निजात पाएंगे, चाहे छोटे हो या बड़े। इस कवे का ज़रूर इस्तेमाल करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी रेमेडी कैसी लगी। कवे की रेमेडी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली के साथ और फ्रेंड के साथ और मुझे दुआ में ज़रूर याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।